हमारी प्रायोरिटी के हिसाब से हमको कैसे इलाज कराना है। तो अगर इमरजेंसी सिचुएशन है जहां हमको बहुत ज्यादा खून आ गया एक साथ, तो इस सिचुएशन में हमको नियरेस्ट जो भी हॉस्पिटल है वहां जाना है, वहां डॉक्टर्स को दिखाना है और आपकी सिचुएशन के हिसाब से वो आपको इलाज ऑफर करेंगे। इस सिचुएशन को इमरजेंसी के हिसाब से टैकल करके और एक बारी वो इमरजेंसी क्राइसिस को ठीक करके उसके आगे फर्दर इन्वेस्टिगेशन करके ये फाइंड आउट करना है कि किस वजह से हमको प्रॉब्लम हो रही है। और इलेक्टिव सिचुएशन है तो हमको इलेक्टिव सिचुएशन के हिसाब से वो आसपास जो भी डॉक्टर होता है उनसे आप कंसल्ट करिएगा। कॉमनली ये प्रॉब्लम सांस की नली की या फेफड़े की होती है, तो फेफड़े के डॉक्टर को दिखाना है जो आपकी इस प्रॉब्लम को डायग्नोसिस करके दे कि ये क्यों हो सकता है।